ब्लाइंड स्पॉट। ये हमारी पर्सनैलिटी के वो हिस्से हैं जो दूसरों को तो दिखते हैं, लेकिन हम खुद उनसे अनजान होते हैं। और यही यही वो एरिया है जिसका कोई भी फायदा उठा सकता है। जरा सोचिए, किसी भरोसेमंद दोस्त या सहकर्मी को एक इंसान में ऐसा क्या दिखता होगा जो उसे खुद कभी नजर नहीं आया? वही उसका ब्लाइंड स्पॉट हो सकता है। तीसरा है हिडन सेल्फ, यानी छिपा हुआ हिस्सा। और आखिर में आता है अननोन सेल्फ, यानी अनजाना हिस्सा।